आज की इस ट्यूटोरियल में मैं मेंटलरे, आर्नोल्ड और वीरे एंड माया सॉफ्टवेयर यूज़ करके कैसे ग्रेस को रेंडरिंग करते हैं इस बारे में बात करेंगे। क्योंकि मुझे 3 डेज़ पहले एक फ्रेंड ने पूछा था कि कैसे आप जो माया जनरेटर है उसमें ग्रेस क्रिएट करके मेंटलरे के थ्रू कैसे रेंडर कर सकते हैं, तो इस बारे में मैं बात करूँगा। तो फर्स्ट माया ओपन करते हैं। मैं माया वर्सन 2018 यूज कर रहा हूँ, किसी भी वर्सन आप यूज कर सकते हैं। तो फर्स्ट मैं एक सीन क्रिएट किया हूँ, ये वाली सीन। तो ये है रेंडर गेम। तो ये सीन मैं पहले से क्रिएट किया हूँ। मैं एक न्यू सीन क्रिएट करूँगा। फर्स्ट इसे हाइड करती हूँ। ये जो ग्रुप है इसे हाइड कर देती हूँ। नेक्स्ट पैनल प्रोस्पेक्टिव टू नेक्स्ट राइट क्लिक मटेरियल एट्रीब्यूट। सो एट्रीब्यूट एडिटर में जाना है, राइट क्लिक मटेरियल एट्रीब्यूट। ये जो डिफ़ॉल्ट कलर है इसे वाइट करती हूँ। नेक्स्ट माया जनरेटर, ये जनरेटर है, इससे गेट ब्रश इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसमें एक ग्रेस फोल्डर है। सो एक ग्रेसेस फोल्डर है, आप किसी भी ब्रश को यूज कर सकते हैं। मैं सिंपली ये ब्रश को यूज करूँगा। तो क्लिक करने के बाद यहाँ इस तरह से ड्रैग कर देना है। नेक्स्ट क्या करना है, इसे कन्वर्ट करना है। यहाँ से मॉडिफाई टू कन्वर्ट टू ये जो पेंट इफेक्ट टू पॉलीगॉन, इसमें क्लिक करना है। ये आप पॉलीगॉन में कन्वर्ट हो चुका है। उसके बाद क्या करना है, इसकी फेस फर्स्ट इसमें राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद ये जो फेस सिलेक्ट मोड है उसे चूज करना है। फेस सिलेक्ट मोड चूज करने के बाद यूवी एडिटर में देखना है, ये मेरा ये जो ग्रेस है उसका यूवी लेआउट। इसे क्या करना है, फर्स्ट फेस सिलेक्ट मोड, सिलेक्ट ऑल यूवीज, नेक्स्ट प्रेस आर। इसे थोड़ा सा इसमें मैं ग्रेस टेक्सचर को यूज करूँगा। सो इसलिए मैं इसे थोड़ा सा स्केल कर लेता हूँ। नेक्स्ट इसे फोटोशॉप में ले जाना है, इसलिए यहाँ से जो इमेज मेनू है, ये यूवी एडिटर में जो इमेज है ये 2018 में यहाँ है। आप जो इमेज ऑप्शन है, यूवी एडिटर में जो इमेज ऑप्शन है उसे यूज करके यहाँ जो यूवी स्नैपशॉट है इसे क्लिक करना है। नेक्स्ट क्या करना है, यूवी ग्रेसेस एक फोल्डर चूज करना है, डेस्कटॉप। मैं ट्यूटोरियल ये फोल्डर क्रिएट करके रखा हूँ। ये जो इसमें एक ट्यूटोरियल ट्यूटोरियल ग्रेस इसमें उस यूवीज को एक्सपोर्ट करना है। यूवीज एक्सपोर्ट यूवी एक्सपोर्ट,
इसे इसमें जो ये फॉर्मेट है इसे आप किसी भी फॉर्मेट यूज कर सकते हैं। मैं JPG इस फॉर्मेट को यूज करता हूँ। इसकी जो रेजोल्यूशन है 2K, मैं 2K रखता हूँ। उसके बाद इसकी कलर सेट कर सकते हैं। जो एज कलर है उसे मैं रेड करता हूँ। अप्लाई एंड क्लोज। फर्स्ट इसे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यूवी स्नैपशॉट करना है। नहीं तो आपकी जो फोटोशॉप में जब आप ओपन करेंगे तो वो ठीक से नहीं दिखाएगा, इसलिए फर्स्ट उसे सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट मैं डेस्कटॉप टू ट्यूटोरियल टू ग्रेस। इसमें ग्रेस इंपोर्ट करना है, तो इसे फोटोशॉप मैं एक ग्रेस डाउनलोड करके रखा हूँ। ये मैं गूगल से सर्च करके आप इसे गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं। बस टॉल मैं इसे गूगल से डाउनलोड किया हूँ, तो आप गूगल से इसे सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसे मैं यूज करूँगा। इसे यूज करने के लिए बस फोटोशॉप 2 इसके ऊपर छोड़ देना है। सो शिफ्ट कंट्रोल Z। नेक्स्ट प्रेस एंटर प्रेस करने के बाद ये जो व्हाइट लेयर है इससे मैं इरेज कर दूंगा। व्हाइट लेयर, मैग्नेटिक इरेज। इसके बाद इरेज टूल ये सारे जो ग्रेस है इसे मैं इरेज कर दूंगा। इरेज करने के बाद मैं सिर्फ ये ग्रेस यूज करूंगा। तो क्या करना है, इसे फर्स्ट Ctrl+T, इस लेयर को सिलेक्ट करना है, Ctrl+T, इसको लेके यहाँ और टू लेयर क्रिएट करना है। फर्स्ट एक न्यू लेयर लेना है। लेने के बाद इसमें एक बाय डिफ़ॉल्ट ग्रीन कलर जो यहाँ से मैं पिक करता हूँ, इस कलर को ये जो नीचे लेयर में न्यू लेयर क्रिएट किया हूँ उसमें ग्रीन को फिल करना है। प्रेस ऑल्ट, यहाँ जो हार्ट एज है इसे रिमूव करने के लिए सिलेक्ट, फर्स्ट इसे सिलेक्ट करना है। इस जो इमेज की टेक्सचर की जो हार्ड एज है, ये जो एज है इसे रिमूव करना है। फर्स्ट इसे रिमूव करने के लिए क्या करना है, इसमें सिलेक्ट करना है क्विक सिलेक्शन टूल लेके जस्ट इसे ड्रैग करना है। नेक्स्ट सिलेक्ट मॉडिफाई टू कॉन्ट्रैक्ट, ये ओके 10, Ctrl+Shift+I, इन्वर्ट सिलेक्शन। नेक्स्ट डिलीट, ये जो पार्ट थी ये डिलीट हो गया। नेक्स्ट ऑल्ट Ctrl+D, डिसलेक्ट एवरीथिंग। नेक्स्ट अल्फ़ा क्रिएट करना है। अल्फ़ा क्रिएट करने के लिए इसे फिर से एक बार सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद चैनल से ये जो आइकन दिखा रहा है इसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ अल्फ़ा क्रिएट होगी। यहाँ पे आप अल्फ़ा की जो नेम है इसे चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट लेयर 2, अभी क्या करना है, इस इमेज को एक्सपोर्ट करना है। Ctrl+D, डिसलेक्ट एवरीथिंग। नेक्स्ट फाइल टू एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट सेव
सेव एज टू मैं TIFF इस फॉर्मेट में सेव करूँगा। सो ये जो है UV एक्सपोर्ट टेक्सचर TEX टेक्सचर, इसे इस ट्यूटोरियल ग्रेस इस फोल्डर में सेव करता हूँ। ओके, नेक्स्ट क्या करना है, कंट्रोल स्पेस, इसमें मटेरियल अप्लाई करना है। सो इसे ऑब्जेक्ट मोड में जाना है। ऑब्जेक्ट मोड में जाने के बाद इसको सिलेक्ट करके शिफ्ट जस्ट राइट क्लिक नेक्स्ट राइट क्लिक टू असाइन न्यू मटेरियल नेक्स्ट। यहाँ सिंपली मैं फर्स्ट माया सॉफ्टवेयर में रेंडर करूँगा, तो इसलिए क्या करना है, लैम्बर्ट ये यूज करूँगा। इसका नेम मैं ट्यूटोरियल के लिए यूज कर रहा हूँ, तो ट्यूटोरियल इसकी जो कलर स्लॉट है, फर्स्ट अगर आपकी ये नहीं आ रहा है तो इसमें राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद मटेरियल एट्रीब्यूट, तो ये चलाएगा। उसके बाद ये जो कलर स्लॉट है, कलर स्लॉट की जो ये चेकर टेक्सचर है, इसमें सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फाइल, यहाँ फाइल FILE फाइल सो फाइल में उस जो टेक्सचर फोटोशॉप से एक्सपोर्ट किया हूँ, सेव किया हूँ, उससे मैं यहाँ इंसर्ट करूँगा। तो ये जो ट्यूटोरियल ग्रेस है, इसमें ये टेक्सचर को मैं इंसर्ट किया। अब देख सकते हैं ये लैम्बर्ट में जो माया सॉफ्टवेयर में ये कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगा। मैं देखती हूँ ऑर्नोल्ड या मेंटलरे वीरे में क्या होता है, तो इसे एक बार सिंपली रेंडर करके देख लेता हूँ। सो ये ब्लैक कलर आ रहा है क्योंकि मैं कोई लाइट यूज नहीं किया। तो फर्स्ट ए आइकन में क्लिक करना है। यहाँ जो अगर आपकी नहीं आ रहा है तो विंडोज़ रेंडरिंग एडिटर टू रेंडर सेटिंग, इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ जो यहाँ रेंडरिंग माया सॉफ्टवेयर चूज करता हूँ। फर्स्ट एक लाइट लेता हूँ, क्रिएट लाइट टू डायरेक्शनल लाइट, ये चूज करता हूँ। इसे थोड़ा सा स्केल कर देती हूँ। आउटलाइनर डायरेक्शनल लाइट, प्रेस E। इसकी फर्स्ट मटेरियल एट्रीब्यूट, यहाँ एट्रीब्यूट एडिटर में आना है। आने के बाद इसकी जो इंस्टेंसिटी है, इसे 2 इंस्टेंसिटी 2। एक आइकन जो दिख रहा है, इसमें क्लिक करने से हाइपरसीडर जो मटेरियल एडिट के लिए यूज किया जाता है, ये है हाइपरसीडर।
तो हाइपरसीटर में लाइट इंटेंसिटी और इंटेंसिटी को 3 या 5 रखता हूँ। उसके बाद फिर से एक बार रेंडरिंग करके दिखता हूँ। ये आ चुका है, लेकिन जो इंटेंसिटी है वो थोड़ा हाई है, इसलिए मैं इसे 3 सेट करता हूँ। प्रेस और डायरेक्शनल लाइट, इसकी इंटेंसिटी 2। नेक्स्ट रेंडर टू ट्यूटोरियल कैंप। पैनल प्रोस्पेक्टिव टू ट्यूटोरियल कैंप। इस तरह से जो ये सिर्फ माया सॉफ्टवेयर के थ्रू रेंडर हुआ है। उसके बाद देखूंगा कि ऑर्नोल्ट, मेंटलरे और वीरे में कैसे इसे यूज किया जाता है। तो फर्स्ट हाइपरसीटर ओपन करूंगा। हाइपरसीटर ओपन करने के बाद फर्स्ट इस ग्रेस को सिलेक्ट करना है। ग्रेस को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ जो इस आइकॉन इस ग्रेस की जो ग्राफ नेटवर्क है उससे दिखाएगा। सो ये है। नेक्स्ट ऑर्नोल्ट में कैसे उसे रेंडर करते हैं इस बारे में बात करेंगे। तो ऑर्नोल्ट टू ऑर्नोल्ट व्यू। नेक्स्ट यहाँ से ऑर्नोल्ट में आना है। यहाँ से सीडर टू एआई स्टैंडर्ड सरफेस। इससे क्लिक करने के बाद जस्ट ये स्टैंडर्ड सरफेस ये जो इस फर्स्ट मैं दिखाता हूँ कि ये है लैम्बर्ट। जो लैम्बर्ट इंसर्ट किया था ये इसके लिए, और जो मैं टेक्सचर इंसर्ट किया था ये दोनों फोल्डर इसके लिए। ये है टेक्सचर की जो यूवी रिपीट इसके लिए, और ये जो नोड है ये सिर्फ टेक्सचर इंपोर्ट, मैं जो टेक्सचर इंपोर्ट किया था वो इसमें है। तो इस दो फोल्डर को मैं फिर से ऑर्नोल्ट में यूज करूँगा। फिर यहाँ क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद फर्स्ट अब देख सकते हैं इस तरह से चेंज हो रहा है। ये जो फोल्डर की ये जो व्यू है इसे रखना है। फर्स्ट मैं यूज करूँगा ये आउट ट्रांसपेरेंसी को, ये आउट कलर को। फर्स्ट आउट ट्रांसपेरेंसी को यूज करूँगा, तो इसलिए क्या है
इस आउट ट्रांसपेरेंसी को, इसकी जो ओपासिटी है, ओपासिटी इसमें यूज करूँगा। तो आउट ट्रांसपेरेंसी टू ओपासिटी। नेक्स्ट ये है ऑर्नोल्ड सीडर, तो इसे क्लिक करूँगा। नेक्स्ट इसके ऊपर मिडिल माउस क्लिक करके ये जो कलर स्लॉट है इसमें छोड़ देना है। फर्स्ट इसे सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद ये जो ऑप्शंस है, ये जो स्लॉट है इसे दिखाएगा। इसे क्लिक करने के बाद इसके ऊपर मिडिल माउस बटन क्लिक करके सिर्फ इस कलर स्लॉट में छोड़ देना है। नेक्स्ट ऑर्नोल्ड में एक बार रेंडर करके देखती हूँ। अब देख सकते हैं इस तरह से एक ग्रेस क्रिएट हुआ है। इसकी जो लाइट है, लाइट आप लाइट सेटिंग कर सकते हैं। तो ये बेसिकली टेक्सचरिंग के लिए है। इसे ड्रैग करना है, इसे लॉक कर देना है। तो इसके लाइट आप बढ़ा सकते हैं। तो आउटलाइनर से डायरेक्शनल लाइट इसे यूज किया हूँ। तो इसे सिलेक्ट करना है और सिंपली इसकी जो इंटेंसिटी है, इसकी इंटेंसिटी को 4-5 ये करके आप जो इसकी लाइट है आप देख सकते हैं इस तरह से चेंज कर सकते हैं लाइट। यहाँ और एक टेम्परेचर है जो ऑर्नोल्ड, यहाँ यूज टेम्परेचर से यहाँ इस तरह से चेंज करके यहाँ एक्सपोजर है, आप देख सकते हैं इस तरह से ऑर्नोल्ड में ये रिजल्ट आया। नेक्स्ट मेंटल रे यूज़ करके आप कैसे ग्रेस क्रिएट कर सकते हैं इस बारे में बात करेंगे। सॉरी, मैं ऑर्नोल्ड यूज़ ही नहीं किया, मैं बस इसे लॉक करता हूँ। नेक्स्ट पैनल, इस पैनल प्रोस्पेक्टिव तो एक न्यू कैमरा लेता हूँ। न्यू कैमरा लेने के बाद ये जो ऑर्नोल्ड, यहाँ मैं ये ऑर्नोल्ड रेंडर के लिए यूज़ करूँगा। तो ये ग्रेस की और एक डुप्लीकेट करना है ग्रेस को। ये सिर्फ माया सॉफ्टवेयर के लिए, सॉफ्टवेयर माया सॉफ्टवेयर, इसे डुप्लीकेट करना है, शिफ्ट डी डुप्लीकेट करके इसमें ऑर्नोल्ड यूज करूँगा। जो मटेरियल मैंने क्रिएट किया हूँ इसे मैं यूज करूँगा। तो फर्स्ट इसे सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट इसकी ये है एआई स्टैंडर्ड सरफेस 3 TU, इसे मैं यूज करूँगा। फर्स्ट सिलेक्ट, राइट क्लिक, यहाँ असाइंड एग्जिस्टिंग मटेरियल 3 TU, इसे यूज करता हूँ। नेक्स्ट यहाँ कैमरा गेट, ये दोनों को रेंडरिंग करूँगा।
ए Arnold, ए माया सॉफ्टवेयर। सो इसे आप देख सकते हैं, जस्ट व्यू पोर्ट में ए ऐसा दिखा रहा है, लेकिन अब जब Arnold यूज करेंगे ऐसे, यहाँ से रेंडर टू कैमरा, कैमरा टू कैमरा Arnold, Arnold रेंडर कैमरा टू Arnold। इस तरह से ए माया सॉफ्टवेयर में लैम्बर्ट यूज किया था, और ए Arnold सीडर या स्टैंडर्ड सरफेस ए यूज किया था। तो ये ठीक से आ रहा है। नेक्स्ट मेंटल यूज करूँगा। मेंटल फर्स्ट इसकी और एक डुप्लीकेट कॉपी लेता हूँ। फर्स्ट इसे लॉक कर देता हूँ, इसे लॉक। नेक्स्ट शिफ्ट डी प्रेस करके और एक कॉपी करता हूँ। पर्सपेक्टिव टू न्यू कैमरा, ये मेंटल रे इसमें यूज करती हूँ, मेंटल रे। तो राइट क्लिक, असाइन न्यू मटेरियल, MIA मिया मटेरियल एक्स, इसे यूज करती हूँ। यूज करने के बाद मटेरियल एट्रीब्यूट, राइट क्लिक और मटेरियल एट्रीब्यूट। नेक्स्ट हाइपरसीडर में आना है। ये मेंटल रे मटेरियल है। क्या करना है, बस इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसके ऊपर मिडिल माउस क्लिक करके जो डिफ्यूज कलर है, डिफ्यूज कलर, इसमें इस स्लॉट में छोड़ देना है। ये मेरा जो टेक्सचर है, टेक्सचर की कलर इसमें कॉपी हो गया। उसके बाद ट्रांसपेरेंसी करना है। ट्रांसपेरेंसी करने से क्या होता है, जो अल्फा चैनल मैंने फोटोशॉप से क्रिएट किया था वो काम करेगा। फर्स्ट में रेंडरिंग करती हूँ विदाउट कनेक्टिंग अल्फा चैनल। सो यहाँ सिंपली रेंडरिंग सेटिंग, इस आइकॉन को क्लिक करने के बाद ये रेंडरिंग सेटिंग ओपन होगा। सो रेंडरिंग सेटिंग, इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ मेंटल रे ये चूज करना है। चूज करने के बाद मेंटल रे यूज करूँगा। सो यहाँ Arnold विंडोज रेंडरिंग एडिटर टू रेंडर व्यू, पैनल पर्सपेक्टिव टू मेंटल रे, यहाँ रेंडर टू मेंटल रे।
ये ऑटोमेटिकली गायब हो गया। जो ब्लैक कलर की जो ये अल्फ़ा ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो गया। लेकिन आप अगर आपकी प्रॉब्लम आता है तो आपको क्या करना है, जस्ट हाइपरसीटर में जाना है और यहाँ जो ट्रांसपेरेंसी पैनल है, ट्रांसपेरेंसी स्लॉट है, उसमें क्या कनेक्ट करना है, ये ट्रांसपेरेंसी को, यहाँ जो ट्रांसपेरेंसी था, अगर अगर ये डिसेबल हो रहा है तो यहाँ क्या करना है, किसी भी इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद RGB किसी भी एक बॉटम को मैं रेड बॉटम को यहाँ ट्रांसपेरेंसी में यूज करती हूँ। इसके बाद इसके अगर आपकी जो प्रॉब्लम आएगा वो अगर आपकी कोई प्रॉब्लम आता है तो वो रिमूव हो जाएगा अल्फ़ा के लिए। ये ट्रांसपेरेंसी के लिए यूज किया हूँ और यहाँ से मिडिल माउस क्लिक करके ये कलर स्लॉट में ड्रैग किया हूँ। ये दोनों चीज़ करना है। नेक्स्ट मैं वीरे में इसे कैसे यूज कर सकते हैं इस बारे में बात करेंगे। तो वीरे 2, नेक्स्ट और एक कॉपी करता हूँ। नेक्स्ट एक कैमरा, सो न्यू कैमरा, इसे वीरे के लिए यूज करूँगा। तो वीरे पैनल प्रोस्पेक्टिव नॉट इस पैनल प्रोस्पेक्टिव टू वीरे, ये वीरे के लिए यूज करूँगा। मेंटलरे प्रेस शिफ्ट D डुप्लीकेट, इसमें वीरे मटेरियल यूज करूँगा। सो राइट क्लिक असाइन एग्जिस्टिंग मटेरियल, जो मैं लास्ट वीरे मटेरियल लिया हूँ, सॉरी असाइन न्यू मटेरियल, यहाँ वीरे इस मटेरियल वीरे MTL इसे यूज करूँगा। नेक्स्ट हाइपरसीडर में जस्ट इस टेक्सचर फोल्डर को यूज करूँगा। जो ओपासिटी है इसमें रेड ग्रीन और ब्लू चैनल है और इसमें भी रेड ग्रीन और ब्लू चैनल है। ये रेड ग्रीन ब्लू चैनल को मैं ग्रीन इसकी जो ग्रीन बॉटम है वो ग्रीन में, रेड में और ब्लू में यूज किया। और इसे एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो डिफ्यूज कलर है उसमें मिडिल माउस क्लिक करके इस स्लॉट में छोड़ देना है। नेक्स्ट ये एक बार रेंडर करके दिखता हूँ। सॉरी ये नहीं आ रहा है क्योंकि मैंने रेंडर सेटिंग में मेंटलरे करके रखा हूँ। ये वीरे करना है, वीरे। नेक्स्ट इसे रेंडर करना है। आप देख सकते हैं यहाँ जो लाइट इंटेंसिटी है वो ज़्यादा हो गया। इसलिए क्या करना है, लाइट को सिलेक्ट करना है, एक्टिविटी एडिटर, इंटेंसिटी,
मेरा माया जो सॉफ्टवेयर है वो हैंग हो चुका है। तो इस तरह से आप 4 जो रेंडर एलिमेंट है, क्या माया सॉफ्टवेयर, वीरे, मेंटल रे, ऑर्नोड, इसमें रेंडर कर सकते हैं।